हाय। तुम्हें अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा क्यों कॉम्पिटिटिव नेचर इतना इम्पोर्टेंट है। क्यों मतलब तुम्हें अपना लाइफ एक्सपीरियंस बताता हूँ। कल परसों में मैं वॉक करने गया था। तो जब मैं जा रहा था ना वॉक करने, तो कोई बंदा नहीं था मेरे साथ में जिससे मैं कंपटीशन लगा सकूं। ये मेरे से आगे कैसे है, ऐसा कोई बंदा नहीं था। तो फिर मेरे को मोटिवेशन की हेल्प लगी थी। अगर कोई मुझे मोटिवेट कर दे वहां तक, 5-10 किलोमीटर जाने तक मैं चले जाऊंगा। है ना, तो मुझे थोड़ी मोटिवेशन की हेल्प लगी वहां तक पहुंचने के लिए। फिर थोड़ा बीच बीच में मन भी हुआ छोड़ना, रहने देता हूँ, क्या करूँगा। 5-10 किलोमीटर वॉक करके अभी 5 किलोमीटर में वापस आ जाता हूँ। ये चीजें हुई मेरे साथ। तो बीच में बहुत दिक्कत आई मुझे अपने गोल को अचीव करने के लिए। लेकिन जब मैं आते समय ना, मेरे आगे एक बंदा था। मेरी एज का मान लो उसे, है ना, बी के लिए मेरी एज का ही बंदा था। वो मेरे से मान लो वो 300-400 मीटर आगे था। उससे आगे निकलने के लिए उस मान लो मैंने अपने माइंड में सोच लिया था उस बंदे से मेरे कॉम्पिटिशन है। तो उससे आगे निकलने के लिए उस बंदे से जो आगे है, तो मैं थोड़ा तेज तेज चलने लग गया और मुझे पता भी नहीं चला। मैंने 10 किलोमीटर कब ऐसे कर लिया, सच्ची में। मुझे पता भी नहीं चला, मेरा माइंड ऐसा हो गया था उस टाइम पे। तो फील भी नहीं हुआ। अगर मैं नॉर्मली जाता ना, छोड़ने से कंपटीशन क्या रखूं। मैं तो एकदम अच्छा बच्चा हूँ, एकदम सही बालक हूँ। सीधे कोई कंपटीशन रखना, सीधे जेलसी नहीं रखनी, बस अपना सिंपल चलना है, तो ऐसा मैं नहीं कर पाता। गारंटी देता हूँ मैं नहीं कर पाता। अगर मैंने उससे कंपटीशन नहीं लगाया होता ना, इससे आगे निकलूंगा मैं, ऐसा नहीं हो पाता। ये खासियत है कॉम्पिटिटिव नेचर की। लेकिन कुछ लोग ने ना, उन्हें पेरेंट्स ने उन्हें ऐसा बनाया होता है, वो किसी से जेलस फील नहीं करेंगे कि यार ये मेरे से आगे कैसे है। मैं ये नहीं कह रहा जेलसी तुम ऐसी वाली करो, यार ये मेरे से आगे कैसे है, इसको नीचे गिरा दो। है ना, कि मेरे से नीचे आता है कैसे करके, ये मत करो। तुम और नीचे गिरते रहोगे और वो बंदा और ऊपर जाता रहेगा अगर तुम ये चीज करोगे। तुम ये कर सकते हो, उसके लेवल पे आ सकते हो, फिर उससे ऊपर आ सकते हो, ये सोच सकते हो। ये नहीं उसको नीचे गिराने की, कि उसे तुम नीचे गिरा दोगे वो अपना भी ऊपर आ जाओगे। उससे उसका कुछ घंटा फर्क नहीं पड़ेगा किसी भी बंदे का। उल्टा तुम ही नीचे गिरते रह जाओगे, रह जाओगे, रह जाओगे। मैं आयो कि तुम्हें बात समझ आ रही होगी। तो मेरे छोटे से एग्जाम्पल ने ना मुझे बहुत बड़ी चीज देख सोचने को मजबूर करा कि कैसे तुम अपने माइंड को कंट्रोल में कर सकते हो। हाँ, बस मैंने अपने माइंड में सोचा, मैं उसको मुंह पे भी नहीं बोला उससे कंपटीशन लगा रहा हूँ, बस ये सोचा जेलसी में आके मेरे को इससे आगे निकलना है यार। ये मेरे से आगे कैसे है, 300-400 मीटर उतने में मैं फिर पार कर लिया। तो मान लो कोई बंदा जिम जाता है ना, तो उसको मोटिवेशन नहीं मिलती जिम जाने की, यार मैं आज के जिम कैसे जाऊं। और एक बंदा उसका फ्रेंड है जो उससे 3-4 महीने से ज्यादा कर रहा है, उसका उसको रिजल्ट भी दिख रहा है बंदे को। तो वो बंदा अपने आप ही मोटिवेट फील करेगा जिम जाने के लिए। यार उसकी तो इतने एब्स है, यार मेरे को भी जाना चाहिए ना जिम। ऐसा होता है। फिर तुम्हें मोटिवेशन की हेल्प नहीं लगती, तो खुद ही कर लेते हो काम, कोई सा भी जितना भी हार्ड काम हो। ये मैंने सीखा है कॉम्पिटिटिव नेचर से। और मैं ब्लेस्ड हूँ कि मेरे पे ऐसा कॉम्पिटिटिव नेचर है, क्योंकि बहुत लोगों को जिससे मिलता हूँ ना, उनका ऐसा नहीं होता। उनका नेचर ये होता है कि जो उनसे ऊपर है उस बंदे को नीचे गिरा देते हैं, उनका नेचर ये होता है। लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मुझे ऐसा करा है, किसी को नीचे मत गिराओ लेकिन मुझसे ऊपर आ जाओ, ऐसे वाली शिक्षा दी है। तो उसकी वजह से शायद ऐसा हुआ। और तुम भी यही फॉलो करो मेरे हिसाब से। मैं नहीं कह रहा तुम्हें यही फॉलो करनी है, तुम्हें जो करना करो, लेकिन ठीक है, तो तुमने जितने भी एग्जाम्पल सुने, सबसे बेटर वे कोई भी हार्ड काम करने का यही है। अच्छे से ना कंपटीशन लगा लो अपना, जो भी तुम्हें 3-4 महीने आ गए। यूं नहीं, तुम अपने 5-6 साल वाले बंदे से कंपटीशन लगा लो। मान लो कोई एग्जाम्पल, कोई बॉडी बिल्डर आया है, मान लो डेविड लीड, जानते हो बहुत सारे लोग। और मैं अभी 1 महीना नहीं हुआ मेरे को जीत जाते हुए, उससे लगा दिया मैंने। यार फिजिक्स तो इसकी ऐसी चाहिए यार, इससे इसको आगे निकलने नहीं दूंगा, इससे आगे निकलना है मुझे। तुम फेल कर जाओगे, तुम्हें पता है उसने कैसे बनाई, स्टीरॉइड लेके। ना वो तुम लोगे नहीं, मोस्ट ऑफ द लोग ले नहीं पाएंगे डर के मारे स्टीरॉइड। तो तुम नहीं अचीव कर पाओगे, फिर तुम एक 3-4 महीने में फेल होके तुम धड़क से गिर जाओगे। तो अपने आसपास के लोग ढूंढो जो तुमसे 2-3 महीने आगे हो या थोड़ा सा आ गए हो, और तुम्हें अपने आप पे भरोसा आना चाहिए, तुम उन्हें कैच कर लोगे। इससे एक हेल्प होगी, तो मैंने पहले भी तुम्हें बताई, तुम्हें मोटिवेशन की नीड भी नहीं पड़ेगी। जब तुम्हारा रेस्ट डे होता है ना, तुम उसमें भी जिम जाओगे। यार ये मेरे साथ आगे कैसे है, मैं आज भी जिम जाना है मुझे तो।
वो तो मेरे से और आगे निकल जाएगा, ये होएगा। और ये कुछ चैट जीपीटी की स्क्रिप्ट नहीं है जो तुम्हें यहाँ पे पीर रहा हूँ। ये मैंने खुद एक्सपीरियंस करे, खुद ट्राई करी और बहुत बार ट्राई करी है। ये जिम वाली चीज में भी ट्राई करी है, मैंने बोला कार्डियो करता हूँ, उसमें भी मैंने ट्राई करी है। हर चीज में मेरी इसने बहुत हेल्प करी है। और आई होप करता हूँ कि तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ मैसेज मिला हो। तब तक के लिए गुड बाय।